नमस्कार मित्रों, मैं रोज़लिन आपके सामने प्रस्तुत करती हूँ अपनी एक कविता कोई परचम। प्रेम करते हो, आकाश की हथेलियों में उछलते रंगों के बुरबुराते गुब्बारे बरबस फूट पड़ेंगे तुम्हारे चेहरे को छूकर। टिमटिमाती आँखें अपलक निहारेंगी निःशब्द शून्य में। उजास रश्मियाँ मस्तक पर आरूढ़ अटखेलियाँ करेंगी। सतहों को फाड़कर निकला पलछिन किसी सरगम के छल्ले छोड़ देगा तुम्हारे चारों ओर। अंधेरों की मोटी लीक ढह जाएगी। कोई परचम फहराएगा गुनगुनाती हवा में। शीशों के पारदर्शी महल से कोई अजनबी जानी पहचानी आवाज़ों सहित बाँह फैलाए पुकारेगा तुम्हें। तुम खिंचे चले आओगे उस ओर किसी सुषुप्ति में। शब्द नहीं उघड़ेंगे होठों पर, बस मुस्कुराओगे तुम उस अवर्णनीय गंध के घेरे में। बस मुस्कुराओगे तुम। शुक्रिया। अपनी एक कविता जो मैंने गंगा के किनारे बैठकर लिखी थी। चांद दरकता है। एक गंगा बहती है आकाश में। रात और दिन के भी होते हैं अलग रंग। जो उतरते हैं गंगा में उतनी ही सरलता से जितना पृथ्वी पर। तब जैसे ही सूर्य निकलने की सूचना मिलती है, चांद दरकना शुरू होता है उजास कुहासे की मोटी परतों में। योग की एक प्रक्रिया दोहरानी पड़ती है तब। चांद यदि खोजा जाना हो अभी, या फिर इंतज़ार किया जाता है रात्रि का मिलन के लिए। दूसरी एक कविता सुनाती हूँ। रवहीन अणु स्वरों के बजते हैं कनपटियों पर। देहरी पर क्यों ठहरा रहता है शून्य। देहरी पर क्यों ठहरा रहता है शून्य, और शून्य में बंधी रहती है दृष्टि। फिर किसके आने की प्रतीक्षा। हवा को हवा, गंध को गंध, पानी को पानी, प्रकाश को प्रकाश बने रहने देती है। नहीं जानती कि नहीं बदलता आकाश सहस्त्र परिवर्तनों पर। रवहीन अणु स्वरों के बजते हैं कनपटियों पर, और मेरे बाहर भीतर किसी चीज़ की आवाजाही से मैं मूक होती जा रही हूँ। एक दूसरी कविता सुनाती हूँ। तुम जिस ओर चले। सूर्य की भांति तुम जिस ओर चले, सूरजमुखी सी मेरी चेतना बारंबार वही दिशा लेती रही, और तुम्हारी हथेलियों में निरंतर झरता रहा बसंत का उजास रंग। रोम छिद्रों को छेदती वही आलोक गंध पुनः मुक्त करती जाती है किसी भार से, कि फिर किसी सूक्ष्म अणु सी फिसलती जा रही हूँ भीतर ही भीतर, और तोड़ चली हूँ हर उस आवरण को जिसे छुआ तक नहीं जा सकता था कभी। अब जाने कैसे किसी श्वेत धुएं में लिपटती जा रही है मेरी गुलाबी चुनर। विस्तीर्ण दृग्बिंदु स्थिर हो गए किसी अनछुए परिदृश्य में। हर ओर
छितर पड़ा है कोई राग। भोर चांदी से भरा कलश लिए खड़ी है राह के बीचों बीच। एक और कविता देखते हैं। अब टकने लगे लम्हे। आकाश जैसा यह विशाल समुद्र हर बार खंगालती हैं हथेलियाँ। वहाँ सैकड़ों मील अनछुई गहराई से कुछ उठाती आ जाती किनारे पर, निहारती और मूंद लेती पलकें। सिंच रहा मन कि एक शोर होता है शांत हर तरफ से, लेकिन मुट्ठियों से फिसल फिर कुछ गिरा, पहुंचा वहीं अतल में। दिव्य नज़र पारदर्शी कर देती है समुद्र का सारा जल, और गतिमान प्रखर दृष्टि ओचक चीरती जल को उछल आई लहरों पर। छितर पड़ी एक नर्म हंसी यहाँ वहाँ। अब इंतज़ार फिर उसी शोर का कि दोहराई जाए वही प्रक्रिया इन हथेलियों से। फिर टकने लगे लम्हे खामोशी के आंचल पर। शुक्रिया मित्रों।